अब हम डाल देंगे ब्लैक पेपर, क्योंकि हमारी वाइट मिर्चों में ऑलरेडी स्पाइस है, लेकिन इसके थोड़ी सी तीखापन होता है तो हम इसमें ये वाली ऐड कर ले रहे हैं। और साथ ही हम अपनी गोल वाली मिर्च ऐड कर देते हैं। अब हमारी चिकन करी अंदर जितना भी पानी था वो सूख चुका है, तो अब हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। देख सकते हैं आप, तो ज़बरदस्त से भून गया है हमारा। और अब हम डालेंगे अपनी शिमला मिर्च, नया टच, ये डाल देंगे। गोल गोल रिंग स्लाइस की तरह कटे हुए हैं। अब इसे डाल के हम थोड़ी देर के लिए दम पे लगा देंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे। फिर लहराती हुई शिमला की मिर्च के और चिकन के अंदर क्रीम जाएगी, मज़े का टच। फिर ये बन जाएगी क्रीमी चिकन। यम्मी सी लग रही है बहुत। ये लेना। अब हम डालने जा रहे हैं क्रीम, अपनी होममेड क्रीम। घर की बिलाई ले सकते हैं, टेट्रा पैक ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से इसके साथ मिक्स करेंगे। या लवली क्रीमी टेक्सचर। लश यम्मी लग रही है बहुत।